दोस्तों, ये लड़की न्यूटेला चॉकलेट के अंदर अंडे को डाल देती है और कुछ देर बाद अंडे को बाहर निकालकर पानी में धोकर देखती है तो अंडा चॉकलेट बन जाता है। ये लड़का दूरबीन में इसे देख रहा होता है। इसे देखकर इसके होश उड़ जाते हैं। ये जल्दी से दुकान पर जाकर न्यूटेला चॉकलेट और अंडे की क्रैट लेकर आ जाता है और यहाँ इस टेबल पर बैठकर जल्दी से न्यूटेला चॉकलेट के अंदर अंडे को डाल देता है और 24 घंटे के लिए छोड़ देता है। 24 घंटे बाद लड़के के साथ जो हुआ उसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे, मगर उसे देखने से पहले माँ से प्यार करने वाले वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में आई लव यू मॉम लिख दें। ये अंडे को बाहर निकालकर धोकर जैसे ही तोड़ता है तो अंडा चॉकलेट में नहीं बदलता है, जिसे देखकर ये लड़का रोने लगता है।